এটা ব্রেকিং নিউজ। দুর্ঘটনাত মৃত্যু হয়েছিল জোনমনি রাভার। দীর্ঘদিনিয়া তদন্তর অন্তত অবশেষত উন্মোচিত হল জোনমনি রাভার মৃত্যুর কারণ। হত্যা নহয়, জোনমনি রাভার দুর্ঘটনাতহে মৃত্যু হয়েছিল। সিবিআই এ দাখিল করা ফাইনেল রিপোর্টত উল্লেখ করা হয়েছে এই কথা। চার্জশিট নহয়, সিবিআই দলে আজি নগাঁও সত্র ন্যায়াধীশের আদালতত দাখিল করে ঘটনার ফাইনেল রিপোর্ট। আজি পুয়ার ভাগত নগাঁওর আবর্ত ভবনত উপস্থিত হয়েছিল সিবিআইর এটা তদন্তকারী দল। উল্লেখযোগ্য যে প্রথম অবস্থাত আরক্ষী বিষয়া জোনমনি রাভার মৃত্যুক লৈ সৃষ্টি হয়েছিল রহস্য। জোনমনি রাভার পরিয়ালে দাবি করেছিল জোনমনি দুর্ঘটনা নহয়, পরিকল্পিত হত্যা বলে। বহু বিতর্কর অন্তত জোনমনির ঘটনা তদন্তর দায়িত্ব অর্পণ করা হয়েছিল সিবিআইক। প্রায় 7-8 মাহর তদন্তর অন্তত সিবিআই ফাইনেল রিপোর্ট দাখিল করিলে। আর এই ফাইনেল রিপোর্টত উল্লেখ করা হয়েছে যে জোনমনি রাভার সেয়া নাছিল কোনো হত্যাকাণ্ড, নাছিল কোনো আত্মহত্যার ঘটনা, আছিল এটা দুর্ঘটনা। তিনো কেসো মে হমনে ফাইনাল রিপোর্ট জো হ্যা সিজেএম কোর্ট নগাঁও মে কল দাখিল কর দি হ্যা। कल फाइनल रिपोर्ट कल तीनों केसों में दाखिल कर दिया है। बाकी आप प्लीज वहां से कीजिए। अभी देखेंगे फर्दर जो भी होगा, लेकिन अभी कोर्ट में एक बार हमने फाइनल रिपोर्ट सबमिट कर दिया है तीनों केसों में। गुवाहाटी नगाँव सीजेएम कोर्ट नगाँव में आज कहीं जाएंगे क्या आप लोग? नहीं, आज वापस जा रहे हैं। और कहीं एक केस पहले हो रखा है, एक केस लखीमपुर का था, उसकी फाइनल रिपोर्ट लखीमपुर में दाखिल हो गई थी पहले, लगभग एक महीना पहले। तीन केस में हमने कल दाखिल, तीनों केसों में हमने फाइनल रिपोर्ट जो है सीजेएम कोर्ट नगाँव में कल दाखिल कर दी है। दाखिल कर दिया कल फाइनल रिपोर्ट कल तीनों केसों में दाखिल कर दिया है। बाकी आप प्लीज वहां से कीजिए। अभी देखेंगे फर्दर जो भी होगा, लेकिन अभी कोर्ट में एक बार हमने फाइनल रिपोर्ट सबमिट कर दिया है तीनों केसों में। गुवाहाटी नगाँव सीजेएम कोर्ट में नगाँव सीजेएम कोर्ट नगाँव में आज कहीं नहीं, आज वापस जा रहे हैं। और कहीं जाएगा? यस। एक केस पहले हो रखा है, एक केस लखीमपुर का था, उसकी फाइनल रिपोर्ट लखीमपुर में दाखिल हो गई थी पहले, लगभग एक महीना पहले। तीन केस में हमने कल दाखिल कर दिया। आज आप लोग यहाँ से चले जाएंगे? अभी वापस जाना है मैंने। अभी आप लोगों ने तीन केस में जो आप लोगों ने दाखिल किया, कुछ बोल सकते हैं क्या? क्या नहीं, कुछ नहीं, वो कोर्ट का मामला है अभी। हाँ। वो उस पर कुछ नहीं है, वो आप वहीं से पता कीजिए। আর জোনমনির মৃত্যুক লৈ সিবিআই দিয়া প্রতিবেদনক লৈ সন্তুষ্ট নহয়। সংবাদমেল সম্বোধন করে পিছত জানাব, ন্যায়াধীশৰ ফালৰ পৰা মন্তব্য দিব, বাধা আৰোপ কৰিছে, লিখিত কাগজ পালে জানাব বুলি মন্তব্য প্রদান কৰিছে জোনমনিৰ। আৰু কি কম, কব লগা তো যিমান কব লগা আছিল কয়ে দিলো। আগতে সবে চাই কিনে গমে পাইছি ছোৱালীৰ ডেড বডি, গাড়ির এক্সিডেন্ট। আৰু মই একো বুজাবও নোৱাৰোঁ আৰু একো ক'বও নোৱাৰোঁ। আজি যদি ছোৱালীটোৰ হাত ভৰি ভাঙি থাকিলে হয়, বিছনাত পৰিও থাকিলে হয়, তেতিয়াহ'লে ক'লে যে মোৰ এক্সিডেণ্ট হৈছে মা, বা কোনোবাই ধৰি কিনে মাৰিছে, বা কোনোবাই কিবা কৰিছে, এতিয়া কোৱা মাতা কোনো মানুহে নাই, একো সাক্ষী প্ৰমাণ নাই। এইটো কাৰণে মই যিমানখিনি পাইছোঁ সবুত সব ৰাইজকে দিছোঁ, গম পাইছে। এতিয়া ৰাইজে বিচাৰ কৰক কেনেকুৱা। রাজ্যসভাত প্রধানমন্ত্রী মোদীর ভাষণ, রাষ্ট্রপতির ভাষণের ধন্যবাদসূচক প্রস্তাব প্রধানমন্ত্রীর। লোকসভার দরে রাজ্যসভাতো বিরোধীক তুলা ধুনা দিলে মোদিয়ে। আগন্তুক নির্বাচনত পুনের বিজেপিরে সরকার হব বলে ঘোষণা প্রধানমন্ত্রীর। বিরোধীক তীব্র সমালোচনা করলে প্রধানমন্ত্রীয়ে। কংগ্রেসে রাষ্ট্রবিরোধী শক্তিক উদগনি দিছে। কংগ্রেসে ওবিসির পৰা প্রাপ্য মর্যাদা নিদিলে। কংগ্রেসে ভাষার ভিত্তিক দুভাগ করেছে জনসাধারণক। কংগ্রেসে গণতন্ত্রের কণ্ঠ রুদ্ধ করেছিল। কংগ্রেসে বহু নির্বাচনত সরকার ভঙ্গ করেছিল। কংগ্রেসে দেশের মাটি শত্রুক এড়ি দিছিল। মোদীর গ্যারান্টিক লৈ প্রশ্ন করার অধিকার নাই কংগ্রেসের। গান্ধীর পরিয়ালর প্রতি নত জানু কংগ্রেস। কংগ্রেসক রাজ্যসভাত থকা সরকা করলে এনেদরে প্রধানমন্ত্রী। खड़गे जी भी एम्पायर नहीं है, कमांडोज नहीं है, तो चौके छक्के मारने में मजा आ रहा था उनको। लेकिन एक बात खुशी की रही, उन्होंने जो 400 सीट एनडीए के लिए आशीर्वाद दिया था, और मैं अरविंद जी के इन आशीर्वाद को
आपके आशीर्वाद मेरे सौराखों पर। अब आपका आशीर्वाद वापिस लेना तो ले सकते हैं, क्योंकि एक खबर तो आ गए हैं। आप न सुनने की तैयारी के साथ आए हैं, लेकिन मेरी आवाज को आप दबा नहीं सकते हैं। देश की जनता ने इस आवाज को ताकत दी हुई है, देश की जनता के आशीर्वाद से आवाज निकल रही है, और इसलिए आपने पिछली बार, मैं भी इस बार पूरी तैयारी के साथ आया हूं। मैंने सोचा था कि उस वक्त कि शायद आप जैसे व्यक्ति सदन में आए हैं तो मर्यादाओं का पालन करेंगे, लेकिन 1.5-2 घंटे तक क्या जुल्म किया था आप लोगों ने मुझ पर, और उसके बाद भी मैंने एक भी शब्दों की मर्यादाएं तोड़ी नहीं। पश्चिम बंगाल से चैलेंज आई है कि कांग्रेस 440 पार नहीं कर पाएगी, 40 पार नहीं कर पाएगी। मैं प्रार्थना करता हूं कि आप 40 बचा पाए। इतना बड़ा दल इतने दशकों पर तक देश पर राज करने वाला दल, ऐसा पतन, ऐसी गिरावट, हमें खुशी नहीं हो रही है। हमारी आपके प्रति संवेदनाएं हैं, लेकिन डॉक्टर क्या करेगा जी, पेशेंट खुद आगे क्या बोलूं। जिस कांग्रेस ने अखबारों पर ताले लगाने तक की कोशिश की, आवाज, जो कांग्रेस देश को तोड़ने के नैरेटिव घटना का नया शौक उनको पैदा हुआ, इतना तोड़ा कम नहीं है, अब उत्तर दक्षिण को तोड़ने के लिए बयान दिए जा रहे हैं। और ये कांग्रेस हमें लोकतंत्र और फेडरलिज्म उस पर प्रवचन दे रही है। आदरणीय सभापति जी, जिस कांग्रेस ने नथिंग एड्रेस विल गो ऑन रिकॉर्ड, और भाषा के नाम पर देश को बांटने में कोई कसर नहीं छोड़ी, जिस कांग्रेस ने आतंकवाद और अलगाववाद को अपने हित में पनपने दिया, जिस कांग्रेस ने नॉर्थ ईस्ट को हिंसा, अलगाव और पिछड़ेपन में धकेल दिया, जिस कांग्रेस के राज में नक्सलवाद के लिए देश के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती बनाकर के छोड़ दिया, जिस कांग्रेस ने देश की बहुत बड़ी जमीन दुश्मनों के हवाले कर दी, जिस कांग्रेस ने देश की सेनाओं का आधुनिकीकरण होने से रोक दिया, वो आज हमें राष्ट्रीय सुरक्षा और आंतरिक सुरक्षा के लिए भाषण दे रहे। जो कांग्रेस तय नहीं कर पाई कि नेशनलाइजेशन करना है कि प्राइवेटाइजेशन करना है, उलझती रही। जो कांग्रेस 10 वर्ष में 12 नंबर से 11 नंबर पर आर्थिक व्यवस्था ले आ पाई, 10 साल में 12 से 11 नंबर, और आप 12 से 11 आने में बहुत मेहनत नहीं पड़ती है, जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो मेहनत और बढ़ती है, हम 10 साल में 5 नंबर पे ले आए।